हेलो फ्रेंड्स, कई बार हमारे इंजन में से कुछ अलग अलग तरह की आवाजें आ रही होती हैं। एक्सीलेटर देते हैं तो कभी चूं चूं की आवाज होती है, कभी एक सरसराहट की आवाज होती है, घिसने की आवाज को देखेंगे तो अलग अलग तरह की आवाजें आती रहती हैं। और मेनली हमको इंजन के अंदर से है या इंजन के बाहर से है, वो चीज चेक करनी होती है। इंजन के बाहर से फर्स्ट स्टेप में हम चेक करते हैं कैसे बेल्ट को उतारना। बेल्ट को उतार के हर एक पुली को अलग अलग चेक करना। पुली कौन सी होती है? जिसपे हमारी वी बेल्ट घूम रही होती है, ऑल्टरनेटर हो गया, वाटर पंप हो गया, टेंशनर हो गया, ये सारी चीजों को लेकर घूम रही होती है। नॉइस इनमें से किसी एक में होगी और किसके अंदर नॉइस है वो चेक करना मैंने ऑलरेडी आपको पिछली वीडियो में दिखाया था। और आज की इस वीडियो में सॉल्यूशन करने वाले हैं कि क्या सॉल्यूशन इसका हम करते हैं। तो अब देखते हैं पुली की तरफ, जो पुली वहां से नॉइस कर रही थी। अभी देखिए, मैंने हर पुली को प्रॉपरली चेक कर लिया। अल्टरनेटर चेक करके दिखा दिया, इसमें कोई नॉइस नहीं है, कोई बेरिंग में कोई प्ले नहीं है। वाटर पंप, इसमें भी कोई नॉइस नहीं है और कोई प्ले नहीं है। प्रॉब्लम कहाँ पे है? ये एक पुली देख रहे हैं, आइडलर पुली, इसके अंदर अच्छी खासी प्ले है, ये देखिए प्ले है। और एक और है पुली जिसके अंदर प्ले है, वो है एक और आइडलर पुली है यहाँ पे, ये वाली, ये देख रहे हैं ना, ये हाथ है मेरा, इसमें प्ले अच्छी खासी है। हो सकता है कैमरे में कैप्चर भी हो। ये देखिए, एक दो हो गई आइडलर पुली हमारी, और एक ये है टेंशनर, ये दिख रहा होगा आपको, ये वाला, ये जो है ना, ये है इसका टेंशनर। इसमें भी प्ले है लेकिन कम है। अब इन पुली को अगर हम चेंज नहीं करते हैं तो प्रॉब्लम कहाँ आएगी? प्रॉब्लम आएगी सीधे सीधे हमारी बेल्ट में। हो सकता है कि हमारी बेल्ट जल्दी ख़राब हो जाए या फिर कभी रास्ते में टूट जाए। और एक चीज़ है, इसमें नॉइस आती है। जब ये बेल्ट नॉइस करने लगेगी, और एक सरसराहट की भी नॉइस इसमें से आ रही थी, जैसे कुछ घिसने की नॉइस होती है, तो अननेसेसरी वो इंजन के साउंड को बढ़ा रहा है। और दूसरी चीज़ प्रॉब्लम यह है कि कभी भी वो बेल्ट को ख़राब करेगा, बेल्ट को तोड़ देगा। तो इससे अच्छा है कि मैं इन तीनों को ही रिप्लेस करूँ। इसको खोलने के लिए T40 स्टार एलन। अब इसको खोलने के लिए इसके ऊपर के ये कैप हैं, जो दोनों पुली के मैंने ऑलरेडी पहले ही हटा लिए हैं। कैप हटाने के बाद यहाँ पे देखो बोल्ट दिख रहा है, तो अब इसकी मदद से मैं ये पुली को एक बार बाहर निकालता हूँ, फिर आपको दिखाता हूँ। अभी ये देखिए, दोनों मैंने लूज़ करके ले लिए। थोड़े से ये टाइट होते हैं, थोड़ा मुश्किल होता है इसको खोलना। ये खुल गया, और ये थोड़ा इस वजह से भी टाइट था, इसके ऊपर पानी आया था ना, तो ये पानी के मार्क्स दिख रहे हैं। ये आ गया बाहर, ये बोल्ट है, और ये देख रहे हैं यहाँ से ये सीज था, WD-40 मार के रखा इसको थोड़ी देर, फिर खुलाइए। और ये आ गया हमारा एक बेरिंग, आइडलर पुली इसको ही बोलते हैं। एक और है ये वाला जो मैंने देखा था, इसको भी लूज़ कर लिया, और ये निकाल ली हमने एक और पुली। अब ये दो आ गए हमारे बाहर, दोनों तो हमने खोल लिए। अब रह गया हमारा ये टेंशनर। इस टेंशनर को भी खोलते हैं। अभी हमको टेंशनर खोलने के लिए ये चाहिए 12 mm का सॉकेट। और कहाँ पे है? मुझे ऐसे ले जाना पड़ेगा, ऐसे। ये आ गया टेंशनर, ये एक बोल्ट लूज कर दिया, ये आ गया जी एक, और ये मैंने पहले ही लूज करके रख दिए थे ताकि मैं आराम से खोल पाऊँ। ये अब ये आया हमारा टेंशनर बाहर, कैमरे को भी बाहर करें। अब एक चीज़ देखिए टेंशनर में, ये जो इसका दिख रहा है ना आपको, ये टेंशन है कि कितना। कई बार ये क्या होता है कि ये यहाँ से हटके, ये देख रहे हैं ना, ये यहाँ से हटके अगर यहाँ तक आ जाता है, तो उस केस में हमें ज़रूरी हो जाता है कि इस टेंशनर को चेंज करें, क्योंकि इसको टेंशन देने की जो इसकी कैपेसिटी है वो कम हो जाती है। अभी ये पूरा यहाँ तक है, लेकिन प्रॉब्लम इसमें कहाँ पे है? सिर्फ इसके बेरिंग में, बेरिंग आवाज़ कर रहा है। देखते हैं, अगर इसका बेरिंग मिल गया सिर्फ, तो इसका सिर्फ बेरिंग ही चेंज करूँगा। पूरा टेंशनर चेंज करके मुझे कुछ फ़ायदा नहीं लग रहा है। देखते हैं, जैसा भी होगा, अवेलेबिलिटी के ऊपर है। अब हमारे पार्ट्स हो गए हमारे पास 3 चेंज करने के लिए। एक तो हो गया ये हमारा टेंशनर, आइडलर पुली, और एक ये आइडलर पुली।
1 2 3 ये तीनों पार्ट्स में। इसमें ज़रूरी नहीं कि पूरा चेंज करूं, अगर ये मिल गया तो फिर बहुत अच्छी बात है। अभी देखिए ये ओरिजिनल पार्ट्स हमको मिल गए हुंडई से तीनों। ये पुली मिल गई, ये पुली मिल गई, और इसका क्या हुआ ना, ये पूरा टेंशनर मिला। इसका इंतज़ाम हो नहीं पाया, मुकुल भाई को बोला मैंने तो, लेकिन क्या करें अब, देखते हैं अभी क्या करना है। ये देखिए ये है हमारी पुली ड्राइव बेल्ट ये, और इसका प्राइस है 546 रुपीज़। और एक दूसरी पुली ये भी हुंडई की है ओरिजिनल, इसका प्राइस है 490 रुपीज़, 490 रुपये की। इसमें भी बोल्ट वगैरह सारा कुछ साथ में मिला है। ये इसका बोल्ट है देखिए। तो ये 2 पुली तो हो गई हमारी, ठीक है, ये 2 पुली तो हमारी अच्छा खासा प्ले है दोनों में, इसमें और इसमें। लेकिन ये जो टेंशनर है ना, टेंशनर में चेंज नहीं करना चाहता। ये देख रहे हैं अभी इसकी टेंशन पूरी है, थोड़ा सा भी बिल्कुल गैप नहीं है, बिल्कुल भी इधर नहीं आया है। तो अभी ये आगे को आया नहीं है। प्ले जो है इसके अंदर वो भी बहुत ज़्यादा नहीं है, माइनर है। बस ये था कि जब मैं चेंज कर रहा था तो मुझे लगा ये भी मिलता तो मैं साथ साथ कर देता। और ये है इसका टेंशनर नया, और पूरा टेंशनर असेंबली जो है ये है 1573 1573 रुपये की। और ये है टेंशनर की असेंबली। लेकिन अभी मैं इस टेंशनर को चेंज नहीं करूँगा। क्यों नहीं करूँगा, मन नहीं मानता मेरा कि बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम तो है नहीं, बहुत माइनर सी प्ले है, वो चलेगी, मतलब इतना कोई इशू नहीं करेगी, ना वो आवाज़ करेगी ना कुछ प्रॉब्लम करेगी। और सिर्फ इसकी वजह से पूरा भी मैं चेंज नहीं करना चाहता। जब ख़राब होगा तो फिर हम, हमारे हाथ का काम है, कभी भी हम निकाल के चेंज कर सकते हैं, ऐसा कुछ इशू नहीं है। तो इसको मैं अभी चेंज नहीं करता हूँ। 1600 रुपये बेवजह में क्यों किसी के लगाए जाए, रख देता हूँ, इसको कर देंगे रिटर्न। ये 2 पुली अभी मैं चेंज करूँगा, ये जो टेंशनर है इसको वहीं वापस फिट कर देता हूँ। अभी ये देखिए टेंशनर, ये पुराना वाला जो था मैंने वहीं पे टाइट कर दिया। अब मुझे एक काम करना है, मुझे एक काम क्या करना है, 14 mm का एक सॉकेट लेना है और यहाँ पे लगाना है। यहाँ पे लगा के अब क्या करना है, मुझे इसको टेंशन देना है पीछे की तरफ। और ये एक स्टार एलन लिया है मैंने 25 mm का, थोड़ी सी ताकत लगानी पड़ेगी और ये ऐसा आएगा। अब हो गया ये, अब ये पीछे आके लॉक हो गया। इसको करने का पर्पस क्या था, ये लगाने का, ये भी अभी बताता हूँ मैं आपको। पहले बाकी फिटिंग कर लेते हैं। अब हमें लगानी है पुली यहाँ पे, ये दिख रहा है आपको, यहाँ पे बोल्ट पुराना वाला हटा लूँगा। ये है हमारी न्यू पुली, कैप इसके साथ में मिली नई वाली, तो फिर हम नई लगा लेंगे। फिट आई, ये आया इसका बोल्ट। टाइट बाद में करूँगा मैं। अब ये वाली पुली का एक्सेस ऊपर से है, पुराना वाला बोल्ट हटाऊंगा। ये आ गया हमारा नई वाली पुली। इसको नीचे से लगाता हूँ, शायद हाथ पहुँच जाए। हाँ, ये आई पुली, और यहाँ राइट, हाथ चले जा, हाथ ऊपर से लगाना ही पड़ेगा। आ रहा है अभी। टाइट करने के लिए ये T30 स्टार। अभी ये दोनों पुली, ये वाली और ये वाली, दोनों मैंने टाइट कर ली। अब इनके ये कैप लगा देता हूँ, सेम ऐसा ही कैप हमारा टेंशनर पे। अब टाइम आ गया हमारा, ये जो मैंने लॉक फंसाया था इसको देखने का कि ये लॉक क्यों फंसाया था। टाइम है हमारा बेल्ट को इंस्टॉल करने का, और बेल्ट को इंस्टॉल करने में ये फ़ायदेमंद होता है हमें। ये है हमारी बेल्ट, और बेल्ट को डालने के लिए सबसे पहले मुझे इसे यहाँ से इंसर्ट करना होगा, और अल्टरनेटर पे पहले यहाँ से लिया मैंने, पहले लगा दिया मैंने अल्टरनेटर पे।
अब ये यहाँ से जाएगी नीचे। इस पे होते हुए बेल्ट दिखाना थोड़ा सा मुश्किल होगा क्योंकि वहाँ पे कैमरा नहीं पहुँचेगा। एक बार मैं लगाता हूँ फिर आपको दिखाऊंगा कहाँ से जाएगी। अब ये देख लो आप बेल्ट की सेटिंग। बेल्ट मैंने चढ़ा दी। कहाँ से चढ़ाई? पहले यहाँ से लेके आया मैं, पूरा यहाँ से घुमा के ऑल्टरनेटर से लेके आया, और फिर उसके बाद में बीच से ये वाला जो पॉइंट है यहाँ से लेके आते हैं और ये टेंशनर के ऊपर फिर चढ़ा देते हैं। ये टेंशनर देख रहे हैं, और इजीली चढ़ जाती है क्योंकि ये मैंने पहले लॉक कर लिया था। मैंने पहले बताया था ना, अगर इसको लॉक नहीं किया होता तो फिर उस समय आप चढ़ाते रह जाओगे, बेल्ट नहीं चढ़ेगी। इजीली चढ़ाया मैंने। पॉइंट क्या क्या चेक किए, ये देख रहे हैं ग्रुप्स, एक भी ग्रुप से मैच होना चाहिए। कोई ऐसा ना हो कि ये इसके ऊपर कहीं चढ़ा हो या फिर इधर चढ़ा हो। सारे मैंने ये चेक कर लिए, बिल्कुल ग्रुप से मैच है। इवन ऑल्टरनेटर का भी, टेंशनर पे, आइडल पुली पे, सब पे। और अब क्या करना है, अब सिंपली जो हमने ये लॉक किया था, ये वाला, इसको खींचेंगे, अनलॉक करेंगे। एक हाथ से इसको खींचूंगा पीछे, ये, और लॉक निकाला बाहर, और ये मैंने छोड़ा इसको। टेंशनर का काम, धीरे धीरे इसने बेल्ट को टेंशन दे दिया, यानी कि टाइट कर दिया पूरा। तो अब ये हमारी बेल्ट हो गई इंस्टॉल। तो फिलहाल ये जो ड्राइव बेल्ट का काम था, बेल्ट हमने उतारी, पुली को चेक किया, कैसे चेक किया वो भी आपको दिखा दिया, चेंज किया, चेंज करना भी पूरा प्रोसेस दिखा दिया। अभी मैं गाड़ी को स्टार्ट नहीं कर रहा हूँ क्योंकि और भी कुछ काम मैं कर रहा हूँ, उसकी वीडियोस आपको आने वाले टाइम पे मिलती रहेंगी। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो अगर ये अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर करके जाइएगा। और हाँ, मेहनत करता हूँ तो आप लोग लाइक करते हैं और कमेंट जब अच्छे अच्छे करते हैं तो मुझे अच्छा लगता है। बस इस बात को ध्यान में रखिएगा। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में ऐसे ही किसी इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।